पापा बाइक सर्विस सेंटर में। तो आज वहीं का वीडियो आप लोगों के बीच लेके आया हूँ। तो मेरे साथ आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों। तो देर किए बिना फिर वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। यूट्यूब चैनल में स्वागत है भैया आपका। हाँ। और एक बार मेरे व्यूवर को हेलो कर दीजिए आप। हेलो। और आज आप लोग सबसे कम दाम की गाड़ी से शुरू करेंगे हम लोग। कौन सा है? सबसे कम दाम आपको ये पल्सर है। तो मॉडल कौन सी है? ये 2011 की मॉडल है। 2011 की। रनिंग क्या होगी इसकी? हाँ, स्पीड कितना चला हुआ मीटर? ये चली हुई आपको 44,000। 44,000। सब ओरिजिनल है गाड़ी में? सब कुछ ओरिजिनल है। ओनर फर्स्ट है? फर्स्ट ओनर का गाड़ी है। देख सकते हो दोस्तों, फुली कंडीशन में गाड़ी है। क्या क्या फीचर है? डिस्क ब्रेक वगैरह है? डिस्क ब्रेक दोनों आगे पीछे दोनों है? दोनों। ओनर फर्स्ट है ना? 220 सीसी की है। 220 सीसी की है। और प्राइस क्या रखे हुए इसके? प्राइस का 38,000 मात्र। चलिए फिर नेक्स्ट गाड़ी बताइए। इसके बाद आ गई ये एक्टिवा में ग्रे एक्टिवा। एक्टिवा। हाँ। मॉडल कौन सी है? एक्टिवा 5G है। 5G। ये आपको 2019 की है। 2019 की है। और बात करें इसका ओनर फर्स्ट है ना? हाँ। किलोमीटर क्या चली होगी? 19,000 मात्र। टायर वगैरह कंपनी का ही है? जी हाँ, कंपनी का ही। कंपनी का ही टायर वगैरह, थोड़ा बहुत टचअप वगैरह है ये सब? वो सब हो जाएगा। वो सब करके दीजिएगा आप लोग। देख सकते हैं दोस्तों, फर्स्ट ओनर गाड़ी है। फर्स्ट ओनर गाड़ी है। और नंबर भी रांची का है। नंबर भी रांची का है। और प्राइस क्या रखे हुए हैं इसका? हाँ? इसका दाम है 57,000। 57,000 मात्र। 57। थोड़ा बहुत मेरे चैनल के थ्रू अगर आते हैं तो हो जाएगा इसमें? जी हाँ, हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट। ठीक है, नेक्स्ट गाड़ी बताइए। ये आपको 2018 की है। 2018 की है। ओनर की बात करें तो? ओनर की बात करें तो फर्स्ट सेकंड कौन? और फर्स्ट ओनर है। देख सकते हो टायर भी कंडीशन में है, बॉडी भी मेंटेन में है, सारा कुछ कंडीशन गाड़ी है। क्या चली होगी? ये चली हुई आपको 20,000 के लगभग। 20,000 लगभग ना? गाड़ी में कोई खर्चा उर्चा तो नहीं है? कोई खर्चा नहीं, बस ले जाइए आप, पेट्रोल डालिए और चलाइए। प्राइस क्या रखे हुए हैं? इसका 55,000 मात्र। थोड़ा बहुत इसमें भी बैठिए हो जाएगा ना। चलिए नेक्स्ट गाड़ी बताइए। ये डियो है। डियो होंडा की ना? ये 2020 की है। 2020 की है। ओनर फर्स्ट है? ऑनर फर्स्ट है। किलोमीटर क्या चली होगी? ये चली हुई आपको 15 से लगभग 15,000। देख सकते हो टायर वगैरह कंपनी की है ना? जी हाँ। देखिए दोस्तों, टायर वगैरह कंपनी की लगी हुई है, जो लगी हुई है जेनुअली चली हुई गाड़ी है, कंडीशन में गाड़ी है, कोई खर्चा भी नहीं है गाड़ी में। और प्राइस क्या रखे हैं इसके? इसके दाम है 60,000 मात्र। जी हाँ। और नाम ट्रांसफ़र वगैरह का थोड़ा सा बता दीजिए। नाम ट्रांसफ़र का आपको लगेगा 3,000 से 2,000, ये 2500। 2500 से 3,000 के आसपास लगती है ना? वो कितने दिनों में करा कर दीजिएगा? वो आपको महीने भर के अंदर में होके आ जाएगी। 1 महीना में? हाँ, आपके मोबाइल में मैसेज आएगी। अच्छा, ठीक है। फाइनेंस वगैरह भी करते हैं क्या? जी नहीं, फाइनेंस नहीं, कैश होता है ना। चलिए आज इतना ही गाड़ी अभी फिलहाल अभी इतना ही। चलिए धन्यवाद। फिर नेक्स्ट आएगा तो अपडेट कीजिएगा, है ना? बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी। बहुत बहुत ये था मेरा आज का वीडियो सेकंड बाइक का दोस्तों। कैसा लगा आप लोगों को कमेंट में जरूर बताइएगा। और